क्या आप जानते हैं कि आपकी एक छींक बुलेट से भी तेज है। आज है हमारे 100 डेज 100 फैक्ट चैलेंज का डे 12। हम सब दिन में 2-3 बार तो छींक ही देते हैं, पर क्या आप जानते हैं कि जब आप एक जोरदार छींक मारते हैं तो उसकी रफ्तार पूरे 160 किलोमीटर प्रति घंटा तक हो सकती है। मतलब हाईवे पर दौड़ती हुई गाड़ियां भी आपके छींक के सामने पीछे छूट जाएंगी। और जब आप छींकते हैं तो आपके मुंह और नाक से एक बार में लगभग 1 लाख खतरनाक जर्म्स बाहर निकलते हैं। इसीलिए कहते हैं भैया, छींकते वक्त रुमाल जरूर लगाया करो, नहीं तो पड़ोसी को बिना गाड़ी के ही 160 की स्पीड का झटका लग जाएगा। डे 13 के लिए शिवा फैक्ट्स यूनिवर्स को अभी सब्सक्राइब और फॉलो करो।